Good evening, students. So we were discussing about the non-chordates and we were on the phylum Mollusca. So I want to resume from that portion and we will be discussing the features of phylum Mollusca. I told you that phylum Mollusca is the second largest group of animals and they are bilaterally symmetrical. They are triploblastic, marine, can be aquatic and terrestrial as well. They are, can be marine or freshwater. Their body is bilaterally symmetrical. They have organ system level of organization and triploblastic and coelomate animals. Their body is covered with calcareous shell. Body is unsegmented with distinct head, muscular foot and visceral hump. You will see a internal diagram of the Mollusca across, we can say, showing its internal structure. Then you will get a clear idea that what is head, what is muscular foot, what is visceral hump. A soft and spongy layer of skin forms the mantle over the visceral hump. So basically, iske andar jo pura visceral hump jisko hum bol rahe hain, wo iska internal organ ka pura ek mass hota hai, jise visceral hump kehte hain. Aur uske upar ek spongy si layer hoti hai, jisko mantle hota hai. Aur mantle cover karke rakhta hai visceral hump ko. Mantle hi calcium ka ek shell banata hai, bahar ki taraf nikalta rehta hai mollusk ke. Aur the space between hump and mantle is called mantle cavity. एक फेदर लाइक गिल्स मेंटल कैविटी में प्रेजेंट होते हैं. गिल्स के दो काम होते हैं. रेस्पिरेशन का काम भी गिल्स करते हैं और एक्सक्रीटरी फंक्शंस भी गिल्स करते हैं. एंटीरियर हेड रीजन हैज सेंसरी टेंटिकल्स. हेड रीजन के सामने, एंटीरियर मींस सामने की तरफ, एट द फ्रंट हेड के पास कुछ सेंसरी टेंटिकल्स होते हैं. एंड माउथ के अंदर फाइल लाइक रेस्पिंग ऑर्गन होता है, फीडिंग के लिए जो हेल्प करता है उसको रेडुला कहते हैं. तो मोलस्क के ये सब फीचर्स हैं. खाना खाने के लिए उनके पास एक फाइल जैसा ओपनिंग होती है और स्टिकी ऑर्गन जैसा स्ट्रक्चर होता है जिसे रेस्पिंग ऑर्गन कह सकते हैं, फीड जो रेडुला होता है. नाउ मैं आपको वो इमेज दिखाना चाहती हूँ जो इंटरनल ऑर्गन ऑफ मोलस्क को आपको क्लियर करेगी. So you can see this image. So you can see the radula is there at the front. Then mantle is there. Visceral mass is there. Mantle is there. Radula is there in the front, in the mouth. Then nerve cords are there, blue color. Crop is there. Then visceral mass is there here. And heart is here. So it has closed circulatory system. Stomach is there, digestive glands are there, gonads are there, intestine is there, and then anus is present at the front. The mantle is as seen here, is a green color, we can say layer, spongy layer, which is separating the hump. And then lastly, there is a shell. So dark color shell is covering the mollusk. So all this type of organ is present in the inside that shell. Shelled animals में ये पूरा mollusk का ये पूरा structure होता है. तो याद रखना है कि इसके ये structure है muscular foot. ये देखो इस diagram को अगर कोई बच्चा याद कर लेता उसको सारे features mollusk के अपने आप याद हो जाएंगे. तो ये ध्यान रखना, आप ये बना भी सकते हो picture अपनी copy में. Then you can see other features of other members of the phylum we were discussing. मोलस्क के बाद जो एनिमल्स का फाइलम आता है दैट इज इकाइनोडर्मेटा. सो इकाइनोडर्मेटा में ऐसे एनिमल्स आते हैं, नेम से आप सजेस्ट कर सकते हो कि इकाइनोडर्मेटा आर द एनिमल्स विच आर द स्पाइनी स्किन्ड एनिमल्स, जिनकी स्किन स्पाइनी होती है, दैट आर इकाइनोडर्मेटास. एंड
इसमें ब्रिटल स्टार आते हैं एंड है इसको देयर इज द फाइलम इकानोमिडा फीचर्स एनिमल्स हैविंग एन एंडोस्केलेटन ऑफ कैल्सेरियस ऑसिकल्स एंड हेंस नो नेम्ड इकानोडर्मेटा स्पाइनी बॉडीड एनिमल्स। मैं बोल रही थी यहाँ पे आप स्टारफिश भी देखोगे, अंदर से इसके कैल्शियम कंटेनिंग फाइबर्स और ऑसिकल्स होते हैं जो बाहर से बिल्कुल रफ स्पाइंस की तरह दिखते हैं, इसलिए इन एनिमल्स को स्पाइनी बॉडीड एनिमल्स कहते हैं। ऑल आर मराइन विद ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। ये मेरीन होते हैं, एक्सक्लूसिवली मेरीन होते हैं एंड रेडियल सिमेट्री इनके एडल्ट्स में देखी जाती है जबकि बायलेटरल सिमेट्री इज प्रेजेंट इन देयर लार्वे। सो दे आर ऑल्सो ट्रिप्लोब्लास्टिक इन सीलोमेट एनिमल्स। थ्री लेयर की बॉडी इनकी बनी हुई होती है, सीलोमेट इनके अंदर सिलोम होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम इनका कंप्लीट होता है, माउथ इनका लोअर तरफ होता है एंड एनस इनकी अपर तरफ होती है। व्हाई? बिकॉज माउ ये जो ओशन फ्लोर पे चलते हैं तो ये डाउनवर्ड पोर्शन इनके ट्यूब फीट से चलते हैं और ओशन फ्लोर को स्कैन करते हुए चल, जहां भी इनको कुछ एपेटाइजिंग चीज लगती है खाने की तो वो उसको ड्रैग करते हैं अपने माउथ में और उसके थ्रू वो खाते हैं। तो इकैनोडर्म्स eat through their mouth which is present on their ventral side. Then the most distinctive feature of Echinoderm is the presence of water vascular system. Echinoderm water vascular system होता है इनके अंदर, इनकी सारे वो सेंट्रल एक चेम्बर से पानी को पूरी पांचों रेडियल आर्म्स में, एक एक रेडियल आर्म्स भेजती है, पानी वहां पर जाता है, उस वाटर से ही लोकोमोशन होती है, उस वाटर से ही कैप्चर होता है, फूड ट्रांसपोर्ट होता है, फूड रेस्पिरेशन भी उसी से होती है। तो वाटर वास्कुलर सिस्टम बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है इकोनोडर्मेटा का, आपको हमेशा याद रखना है। देन एक्सक्रीटरी सिस्टम इनका एबसेंट होता है, सेक्सेस इनमें सेपरेट होते हैं एंड रिप्रोडक्शन सेक्सुअल होता है, तो एक्सक्रीटरी सिस्टम नहीं होता, डिफ्यूजन के थ्रू ही अपना एक्सक्रीशन कर लेते हैं, सेक्सेस सेपरेट होते हैं एंड रिप्रोडक्शन सेक्सुअली होता है इनमें। फर्टिलाइजेशन इनमें एक्सटर्नल होती है, वाटर में ही मेल और फीमेल स्टारफिश अपने अपने गैमेट्स रिलीज करके वहां फ्यूजन ऑफ गैमेट्स होती है और लार्वा बनता है। तो फ्री स्विमिंग लार्वा होता है तो इनकी डेवलपमेंट कैसी होगी? इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, जिस भी ऑर्गेनिज्म में लार्वा के थ्रू डेवलपमेंट होगी वो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट कहलाती है। एग्जाम्पल हो गई एस्ट्रिस, इग्निस, सी अर्चिन, एंटीडन, सी लिली, क्यूक्यूमेरिया, सी कुकुम्बर, उफीरिया, ब्रिटल स्टार, ये सब इनके आप मेंबर्स के एग्जाम्पल हो गए। तो यहाँ पे डायग्राम में भी ब्रिटल स्टार और एस्ट्रिस यानी कि स्टारफिश दी हुई है और ऊपर जो डायग्राम एग्जाम्पल्स दिए हैं ये मोलस्क के एग्जाम्पल्स हैं, पाइला, एप्पल, स्नेल, पिनिकार्ड और लॉयस्टर, सिपिया, कटल फिश, लोगिलो, स्क्विड, ऑक्टोपस, डेविल फिश। सो ये मोलस्क के एग्जाम्पल्स हैं। मोलस्क में बताया डायोशियस है, ओविपेरस है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है। तो इकाइनोडर्मेटा में आपको वाटर वेस्कुलर सिस्टम याद रखना है और मोलस्क के लिए आपको हेड, विसरल मास्क और हम्प और मेंटल और शेल और मस्कुलर फुट याद रखना है एंड उसके इन सबके आपको एग्जाम्पल्स याद करने। कभी कभी ट्रिकी क्वेश्चंस होते हैं जैसे कि डेविल फिश बोल दिया और जबकि उसके पीछे फिश लगा बट वो फिश नहीं, वो मोलस फैमिली की है, ठीक है। कभी कभी आपको स्टार फिश बोल दिया बट स्टार फिश फिश नहीं, एक्चुअली में स्टार फिश अपनी शेप की वजह से नाम आया स्टार फिश वरना वो एकानोडर्मेटा की नॉन कॉर्डेट है और फिशेस कॉर्डेट्स में आती हैं। तो ये आपको थोड़े ट्रिकी क्वेश्चन याद रखने हैं। नेम्स कैन बी डिसीविंग सो डोंट गो आफ्टर नेम्स समटाइम्स, मोस्ट ऑफ द टाइम्स। सो नेम बायोलॉजी में आपको सही करेक्ट मीनिंग बताते हैं पर ये हमेशा ट्रू नहीं होता। सो आई होप दिस क्लास इज क्लियर टू यू एंड यू लाइक दिस वीडियो। थैंक यू।